our railway line 1989. Thank you for your cooperation. रेलवे लाइन दान पर जाने का खतरा नहीं है। रेलवे पुल का उपयोग कीजिए। स्टेशनों के पुलों का हेतु आपको रेलवे लाइन से सुरक्षित पार कराना है। हमेशा पुलों का ही उपयोग करें। पुलों का उपयोग करते समय हमेशा बाईं ओर से चले। अपना भारी सामान ब्रेकहैंड में दर्ज करें और आरामदायक यात्रा करें। यात्रा के समय कम से कम सामान लीजिए। भारी सामान को ब्रेकहैंड में रखवा दीजिए ताकि आप आराम से यात्रा कर सकें। गाडीच्या साइडवरून प्रवास करते आणि साध्या गाडीच्या बाहेर रोडने उतरते। उतरने वाले यात्रियों को पहले उतर जाने दीजिए। कृपया रेल्वे रूळ ओलांडून जाऊ नये, त्यामुळे दुर्घटना होण्याची शक्यता असते। एका प्लॅटफॉर्म